Now, before doing this chapter, you must know what kind of lines will be here. So, lines can be parallel, lines can be intersected, or lines can be flowing sides. Right? Understand my point? So, if the lines are parallel, there are many cases in the parallel lines. So, there are this angle will be equal to this angle, these angles are called corresponding angle. Similarly, this one also. Okay, similarly, this one also, they are corresponding this one. I will explain you in a like this. So you can say that if you name it 1, so 1 will be equal to 2. So angle 1 and angle 2 are corresponding. So पहले ऊपर heading दे दो what are corresponding angles. If you name it 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. So if there are 8 angles are there, then you can say that corresponding angles will be 1 and 2, 3 and 4, 5 and 7. And 6 and 8. These are corresponding angles. Corresponding means same side wale angle. Parallel line ke same side wale angle. Okay? So, iske baad ye wala to aapko pata hi hai. 5 and 3, they are vertically opposite angle. They are vertically opposite angle. Hai na, ye to aapko pata hi hai. Now, third one hai alternate angle. Alternate angles. जैसे नाम ही पता लग रहा है कि alternate के इसका alternate क्या है ये तो cross होता है याद रखना alternate means दूसरे cross में जाता है तो 3 will be equal to 7 and 6 will be equal to 2 ये inner angle है ये inner alternate angle है तो outer भी equal होते हैं 1 will be equal to 8 5 will be equal to 4 पर हम यहाँ तक नहीं जाएंगे we will consider only inner alternate interior angles. इसको आप alternate interior angles बोल सकते हो. तो ये कौन-कौन से हैं? 3 and 7, 6 and 2. इसमें दो ही बन सकते हैं alternate interior angles. Okay? Third, ये हो गया 6 and 2 हो गया. तो ये तो आपको पहला इनका concept समझ आ गया क्योंकि ये जरूरी था actually शुरू करने से पहले. So now, if the lines are parallel, एक इसमें एक और angle होते हैं. वो है कोइंटीरियर एंगल्स दिस वन एंड दिस वन ये कोई टाइप नहीं है ये ना तो इक्वल होते हैं ठीक है पर इन दोनों का जो टोटल होता है दैट इज 180 वी कॉल इट कोइंटीरियर एंगल्स कोइंटीरियर एंगल्स इन दोनों का टोटल 180 होता है हमेशा सपोज इट इज गिवन 70 डिग्री चलो मान लो ये 70 इंच वाला तो ऊपर कितना होगा 110 क्योंकि ये लाइंस के पैरेलल है ओके अंडरस्टूड तो ये तो हो गया थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ दिस चैप्टर नाउ लेट्स स्टार्ट द एक्सरसाइज ऑफ दिस चैप्टर सो बच्चे इन द फर्स्ट क्वेश्चन इफ द फिगर इज गिवन इन योर बुक वी हैव टू टेल दैट इफ लाइन L इज पैरेलल टू लाइन M देन एंगल 3 इज टू एंगल 7 तो वी हैव टू राइट द रीजन कि ये इक्वल है क्यों है ये इक्वल आई हैव ऑलरेडी टोल्ड कि ये कौन से एंगल है देखो ये सी बना रहे हैं ना इस साइड सेम साइड है तो दीज आर कॉरस्पोंडिंग एंगल बिकॉज बस आपने ये आंसर दिया ये आंसर है इसका कॉरस्पोंडिंग एंगल दे आर कॉरस्पोंडिंग एंगल्स तो नेक्स्ट वन कौन से हैं इफ 3 इज इक्वल टू 5 देन लाइक ओके इफ 3 इज इक्वल टू 5 3 अगर 5 के इक्वल है तो लाइन एल इज पैरेलल टू एम तो इसका रीजन क्या होगा 3 5 के इक्वल है कौन से एंगल है ये बिकॉज़ दे फॉर्म अल्टरनेट एंगल्स ये देखो ना 3 और 5 ऐसे ना एस बना रहे हैं तो जो एस बनाता है याद रखना जो एस बनाता है वो अल्टरनेट एंगल होते हैं जो सेम साइड एंगल बनाते हैं ये वाले या ये वाले दे ये कॉरस्पोंडिंग होते हैं ओके थर्ड है
3 plus 6 is equal to 180. This second part, third part है, angle 3 plus angle 6. इन दोनों का रूट निकाल देंगे. क्यों है? कौन सी जो प्रॉपर्टी है? I have already told. This is a co-interior angle. Co-interior angle means इन दोनों का टोटल 180 होता है. Okay? So ये तो हो गया आपका first angle. First question. Second question है in figure 2 is given in your book, same ही है, बस इसके एंगल थोड़े से इन्होंने चेंज किए हुए हैं. फिगर 2 में we have to find the value of 6 and 7 if angle 1 is given 100, angle 1 is 115. तो we have to find all other angles. If angle 1 is 115 है ना, तो angle 3 is equal to 115. क्यों? वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है. ये देखो, ये क्रॉस पॉइंट है ना, इसका ऑपोजिट ये है. दिस इज 115. नाउ इफ इट इज 115 तो एंगल 5 भी 115 होगा. क्यों? क्योंकि दे फॉर्म अ हाइपोटेन्यूज एंगल. अब ये भी 115 हो गया. Now if it is 115, then 7 is also 115. So you can say that 5 is equal to 7. क्यों? ये vertical opposite angle हो गया. तो ये भी हो गया 115. अब देखो, 3 को आप 7 के साथ corresponding भी कर सकते थे, as you wish. पर मैंने इसको पहले इसके equal किया फिर आप. You can do the corresponding also. कि 3 is equal to 7 because they are corresponding angle. Now find the angle 2 कैसे फाइंड आउट करेंगे? यू नो दैट इन अ स्ट्रेट लाइन द सम ऑफ टू एंगल इज लीनियर पे बन रहा था, द सम ऑफ टू एंगल इज 180. सो यू कैन से दैट एंगल 1 प्लस एंगल 2 इज इक्वल टू 180 लीनियर पेयर. नाउ इफ इट इज लीनियर पेयर एंगल 1 इज गिवन 115, सो 2 वुड बी 180 माइनस 115 माइनस करके कितना आ गया 65. तो एंगल 2 आ गया 65. तो इफ एंगल 2 इज 65 तो 4 इज आल्सो 65 बिकॉज़ एंगल 2 इज इक्वल टू एंगल 4. व्हाई? दे आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. तो लिख दो पहले फॉर्म कितना है, दे आर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. नाउ एंगल 4 इज 65, देन यू कैन से दैट एंगल 8 इज आल्सो 65 बिकॉज़ एंगल 4 इज इक्वल टू एंगल 8. व्हाई? दे आर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, दे आर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल. सो इफ एंगल 8 इज 65 तो 6 इज आल्सो 65 क्योंकि ये इसके इक्वल है. क्यों है इक्वल? क्योंकि ये कौन से एंगल है? वर्टिकली ऑपोजिट एंगल. आई थिंक सारे एंगल हो गए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 क्या? This is done. So you can say that if one angle is given, you can find all other angles by this concept. Understood? So similarly, you can do the third question by yourself, in which it is given that angle 1 is 130. Figure given as same figure. So you can do it yourself. Now let's start. Let me. Fourth question भी same है बच्चे, same diagram है, बस you have to angle उसने given change कर दिया, angle is written 135. So student in fifth question, it is given that angle 1 ratio angle 2 is given 3 ratio 2. तो I have told कि left angle 1 is 3x, and जब भी ratio है तो उसके साथ x लगा दो. Now same figure है 1, 2, 3, 4. दो पैरेलल लाइन है. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Same figure है. So first of all 1 or 2 का रिलेशन देखो. 1 or 2 का रिलेशन क्या है? They form a linear pair. So you can say that angle 1 plus angle 2 is 180. तो इन दोनों का टोटल 180 होगा. तो 5x is 180, तो x is equal to 180 divided by 5, that is 36. अब आपको एक एंगल पता लग गया,
बेटा है ना, 2 × 36 ये हो गया 72। तो आपको दो एंगल पता लग गए, ये भी एंगल वन आ गया 72 और ये आ गया 72। बाकी तो आप कॉरस्पॉन्डिंग एंगल अल्टरनेट एंगल उससे कर सकते हो, एंगल 6 हो गया कॉरस्पॉन्डिंग है ना, उसके बाद 3 6 के साथ ये वर्टिकल ऑपोजिट हो गया, ये कॉरस्पॉन्डिंग होगा ये वर्टिकल ऑपोजिट हो गया, तो इससे आप सारे एंगल पर कर सकते हो। सो ट्राई इट, म्यूचुअल मैंने हाफ तो कर ही दिया, बाकी आप खुद कर लो। ओके इन 6 क्वेश्चन बच्चे द एंगल इज गिवन लाइक 3x - 10 एंड 5x - 13, तो ये क्वेश्चन डिस्कस करो। सो बच्चे इन नेक्स्ट क्वेश्चन दिस इज योर 6th क्वेश्चन। ओके तो 6th क्वेश्चन में बच्चे वी हैव गिवन दैट एंगल 1 इज दिस एंड 7 इज दिस वन, वी हैव टू फाइंड एंगल 1 एंड एंगल 7 जो कि x के फॉर्म। तो यू कैन से दैट गिवन द फिगर इज गिवन AB इज पैरेलल टू CD, तो फाइंड द एंगल 1 and 7 का रेशियो फाइंड आउट कर लो। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो 1 = 3 वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, 3 = 7 कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, इट मीन 1 = 7 बस इसको इक्वल कर दो और एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लो। बट बिफोर डूइंग दिस यू हैव टू टेल दिस एंगल 1 = एंगल 3 वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, एंगल 3 = एंगल 7 वाई कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इज। So that's why we can say that angle 1 is equal to angle 7 in those of us. A is equal to A is equal to A is equal to right? Angle 1 is 3x - 10, angle 7 is 5x - 30, that's together, ye kate kar lo, ye idhra ka cross kar do, 30 minus 10, isko chale jao, 5x - 30x, so 20 is equal to 2x, x is equal to 10. तो x 10 आ गया, तो वैल्यू कितनी आ गई एंगल 1 की, 3 × 10 - 10, तो 30 - 10 = 28। एंगल 2 सॉरी एंगल 7 5x यानी कि 5 × 10 - 30, तो 50 माइनस ये सेम ही आएगा क्योंकि दोनों इक्वल है। ओके तो ये आंसर आ गया आपका, अंडरस्टूड ना ये प्रॉपर्टी। सो लेट्स डिस्कस द सेवन वन, वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स वाई एंड जेड इन दिस फिगर, वी हैव गिवन दैट ए बी इज पैरेलल टू सी डी। नाउ पैरेलल लाइन वाला कांसेप्ट लगेगा फिर, देखो ध्यान से बेटे, दिस इज ट्रांसवर्सल लाइन, सो ये कौन से एंगल बन रहे हैं 70 एंड एक्स, यस दे आर अल्टरनेट एंगल्स। So you can see that x is equal to 70. क्यों? और इधर देखते हैं। Done. X की वैल्यू आ गई 70. अब फाइंड करना है y z. Okay. We have given that 100. ये 100 है. तो this is parallel to this. तो ये कौन सा एंगल है z है 100? ये सेम साइड वाले है ना एंगल, इंटीरियर एंगल है, तो इन दोनों का टोटल किसके इक्वल होगा 180 के। कौन से एंगल है ये? को इंटीरियर एंगल्स। सो यू कैन से दैट 100 प्लस दैट इज इक्वल टू 180, क्यों? दीज आर को इंटीरियर एंगल्स। नाउ फाइंड द वैल्यू ऑफ जेड बाय सबट्रैक्टिंग इट फ्रॉम 180, तो z would be 80, तो z आ गया, x आ गया, now z is 80 degree, now we have to find the value of y, y तो दिख ही रहा है कि इधर straight line, AOB is a straight line, sorry ABB is a straight line, तो you can say that 70 plus y plus 180 is 180 degree, angle of the straight line, इन चीजों का टोटल 180 होगा, ओके? तो y would be, अगर प्लस कर दो, फिर 180 से माइनस हो जाएगा ना उधर जाके, तो y would be 30 degree, तो ये आपका आंसर,
So, इसका जो 8th क्वेश्चन है, 8th क्वेश्चन इज सेम एज दिस वन, अल्टरनेट एंगल लगेगा, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल तो शायद इसमें ला लेंगे, अल्टरनेट एंगल हो गया, उससे आप लीनियर प्रॉपर्टी के साथ यू कैन सॉल्व द 8 बाय यूएसएल. नाउ लेट अस डिस्कस द सॉरी 8th नहीं है ये 7th का सेकंड पार्ट है. 7th का सेकंड पार्ट आप खुद ही करो, राइट. नाउ लेट अस डिस्कस द 8th वन. 8 की फिगर है नो दैट इज गिवन इन योर फिगर लाइक दिस. सो यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ये इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, ये लाइन इसके पैरेलल है, ये लाइन इसके पैरेलल है, राइट. एंड यू हैव गिवन दिस इज 65 एंड दिस इज 30. सॉरी ये फिगर थोड़ी गलत बन गई, लेट मी डू इट अगेन. सो बच्चे दीज आर द डायग्राम ऑफ 8th क्वेश्चन. So this is the first part. We have to find the value of x. See कैसे करेंगे? देखो, this is 65. This line is parallel to this line. So you can say that this angle is equal to this angle. Because this is parallel. So these are corresponding angles. So you can say that angle CDE is equal to 65 because they are they form corresponding angle. Done? Now it is 65. Now we have to find the value of x. See this. In triangle EOD, 65 is the exterior angle. Je bahar wala angle. And this is a property na, exterior angle property. The exterior angle is equal to the sum of opposite two interior angles. This is a property. So you can say that angle EDC equal to x plus 30. ये property होती है exterior angle property. इसका नाम ही exterior angle property. Exterior angle property. Right? Now ADC it is given 65. X पता करना है तो ये minus करेगा बस simply. तो 65 minus 30 तो x आ गया 35. तो नेक्स्ट बी पार्ट है, जो सेकंड पार्ट है दैट इज एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. दिस इज पैरेलल टू दिस लाइन. तो यू नो दैट दीज आर सेम साइड वाले हैं, इंटीरियर एंगल है, तो इन दोनों का टोटल कितना होगा 180. क्योंकि ये ना तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है ना ही अल्टरनेट एंगल है, ठीक है. तो बस इसमें ये प्रॉपर्टी लग गई. तो 3x + 2x = 180 क्यों है? को इंटीरियर एंगल है, को इंटीरियर एंगल. तो x की वैल्यू आ जाएगी, वो आपका आंसर आ जाएगा. ओके, नाउ लेट अस डिस्कस द नेक्स्ट वन. सो स्टूडेंट 9th क्वेश्चन, वी हैव गिवन दैट एंगल एबीसी, ये गिवन है बुक में, ये एंगल गिवन है 60 डिग्री. वी हैव टू फाइंड एंगल जीएफएच. जीएफएच यानी ये वाला एंगल फाइंड. ओके, नाउ सी दिस, इट इज गिवन दैट इट इज पैरेलल टू दिस. So you can say that this is also 60. They form corresponding angle. So you can say that angle DCE is also 60. They are corresponding angle. Right? And if it is 60, so ye line iske parallel hai. Right? So you can say that this angle is equal to this angle. So ये भी 60 हो गया. ये कौन सा एंगल हुआ? CFG. So angle CFG is also equal to 60. They also form a corresponding angle. Corresponding angle. Now we have to find this angle. This is a straight line. So you can say that this plus this is equal to ये लीनियर पेयर बन रहा है ना, तो यू कैन से दैट 60 प्लस एंगल जीएफएच इज इक्वल टू 180. तो इसको 180 में से माइनस कर दो, यू विल गेट एंगल जीएफएच. ये आपका आंसर. ओके, सो सेम केस है 10th क्वेश्चन. यू कैन ट्राई टू डू दिस. वन एंगल गिवन, यू हैव टू फाइंड द अदर एंगल्स, वही कॉरस्पॉन्डिंग एंगल अल्टरनेट एंगल से. Okay.
Now let us discuss the 11th question. 11th question बच्चे, diagram is given to you something like this. ये ऐसे, फिर ये इसके parallel है, और ये फिर इसके parallel. तो ये like इसके parallel है, is given this. Okay? It is मैं बता रहा हूँ diagram L A, ये P, ये M. तो ये B एंगल, एंगल B और ये है Q. We have given that line that is parallel to line M and angle line B is parallel to Q. ये इसके parallel है और ये line इसके parallel है, right? And we have given that angle A is 45. Angle is 45 degree ये line है. तो इसको हम ऐसे करते हैं, मैं बताता हूँ. So angle is given 45. Now अगर ये 45 का है, तो you can say that this is parallel. तो ये ट्रांसवर्सल होगी. तो this angle would be equal to this angle. कौन से angle है ये? These are alternate angle. तो इसका नाम दे दो आप कुछ. इसका क्या नाम होगा? इसको नेमिंग करनी पड़ेगी. एंगल पी कर दो. एंगल पी में पी तो ये लाइन में लेंगे ना, यू कैन नेम इट एज ए बी सी. ये तो पी हो, इसका नाम है, यू कैन नेम इट एज ए बी, ए बी एंड पॉइंट सी. तो ए बी सी एंगल 45 होगा बिकॉज दे आर, इट इज अल्टरनेट एंगल. Now if it is 45, now it is given that this line is parallel to this line. It is 45, है ना? तो this is equal to this. ये देखो कौन से एंगल बन रहे हैं? ये एंगल इसके इक्वल है. तो they are also alternate angle. So you can say that this 45 is equal to angle B. तो B is also 45 because they are alternate angle. As it is given that line L is parallel to M and P, क्योंकि P क्या होगी parallel है, इसलिए alternate angle. तो A और B find करने थे बस, तो हो गया आपका. Okay, so 12th question में बच्चे it is given the line is whether the line is parallel to M or not. Okay, let me draw the diagram. So बच्चे this is a diagram, right? We have to tell that कि L line is parallel to M or not. ये हमने देख के नहीं बताना. We have to give them proof. Proof कैसे देंगे? अगर इनके corresponding angle या alternate angle equal आ गए, तो you can say that कि these are parallel lines, right? Now देखते हैं इसके corresponding angle and alternate angle equal हैं कि नहीं. This is 70. Okay. It is 55. तो वर्टिकल के ऑपोजिट एंगल तो 55 ही होगा, ये तो पक्की बात है, है ना? तो दे आर, देखो ये सेम साइड वाले एंगल है, दिस इज दिस एंड दिस, दे आर कौन से एंगल है? कॉरस्पॉन्डिंग एंगल. तो और ये इक्वल नहीं है, तो यू कैन से दैट दीज आर, दीज लाइंस आर नॉट पैरेलल, क्योंकि ये एंगल इक्वल नहीं आए जो कि हमारे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बन रहे थे, जो कि इक्वल नहीं है. अब हम इसको करेंगे कैसे, नेमिंग कर दो इसको ए बी, चलो बोलता है. तो यू कैन से दैट दूसरी ये हो गया आपकी एम एन. ओके, तो यू कैन से दैट दिस एंगल, इसका नाम दे दो आप, यही के नाम दे दो एक्स. एक्स इज इक्वल टू 55, क्यों? वर्टिकल ऑपोजिट एंगल हो गया, राइट? एंड एंगल एक्स एंड 70, एंगल एक्स एंड 70 फॉर्म कॉरस्पॉन्डिंग एंगल. ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बना रहे ना, बट दे आर नॉट इक्वल. एक्स की वैल्यू है 55 और वो है 70 डिग्री.
ये x की वैल्यू 55 है क्योंकि ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल है और ये 70 और दे आर नॉट इक्वल सो दैट्स व्हाई यू कैन सी दैट लाइन l इज नॉट पैरेलल टू लाइन m. ये पैरेलल का एक शॉर्ट फॉर्म होता है, पैरेलल को शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिखते हैं. ओके, ये हो गया आपका आंसर. राइट, नाउ दिस इज द नेक्स्ट वन. ये भी सेम है, सेकंड पार्ट है कि लाइन l इज पैरेलल टू m और नॉट. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका वर्टिकली ऑपोजिट एंगल कर लो. वर्टिकली ऑपोजिट एंगल ये 150 हो गया. तो अगर इन दोनों का टोटल, ये कौन सा एंगल है, कोइंटीरियर, अगर इन दोनों का टोटल 180 आ गया तो वी कैन से दैट दीज आर पैरेलल. अगर 180 ना आया तो दे आर नॉट पैरेलल. नाउ कैलकुलेट को 150 प्लस 65 टोटल कितना आया, 65 70 55 10 7 8 तो आंसर आ गया 180. सो तो यू कैन राइट दैट 150 एंड 65 फॉर्म co-interior angles and their sum is also total is also 180. So that's why you can say that line L is parallel to line M. So ये आपका आ गया second point. So student, in 13th question we have given the figure that PQ is parallel to SR and PS is parallel to QR. So we have to do that again, PSPQ. Then ये अगर इसके equal है, ये हमने proof करना है. तो for this आप क्या करोगे, join करोगे इसको. Okay, so write down join PR. PR join करने के बाद है, it is given that it is parallel to this. तो इसको नाम दे दो 1, 2, 3, 4. ठीक है, you can see that if it is parallel तो इसके alternate angle corresponding angle equal होंगे. तो you can see that angle 1 is equal to angle 4 क्योंकि ये alternate angle है. As PS is parallel to QR, so angle 1 is equal to angle 4. Similarly angle 2 is parallel to equal to 3 क्योंकि ये parallel है ना, इसलिए. So you can say that अब हमने लेके आना ये वाला एंगल. तो डू वन थिंग, इसको और इसको ऐड कर दो, ऐड 1 + 2. लेफ्ट साइड ऐड होगी, राइट साइड ऐड होगी, एंगल 4 + एंगल 3. अब देखो 1 + 2 क्या बना, ये पूरा एंगल, इसका नाम है SPQ और 3 + 4 बना SRQ. हो गया प्रूफ, ठीक है, समझ आ गई. तो ऐसे ही नियर हो, वो यह केवल कार्य x इज इक्वल टू y, क्या x और y के इक्वल है. ये कौन से एंगल बन रहे हैं, ये देखिए यहां से देखना, सेम साइड वाले बाहर वाले एंगल, तो ये कौन से एंगल है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल. तो यू कैन से दैट दे फॉर्म कॉरस्पॉन्डिंग एंगल. सो यू कैन से दैट अगर ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है तो ये वाली लाइन, इसका नाम है m, इसका नाम है n. इफ x इज इक्वल टू y and they form and they are corresponding angle, so you can say that line M is parallel to line L क्योंकि ये corresponding angle और ये equal है. और आगे देखते हैं इसको, फिर equation first part. A is equal to B, angle A is equal to angle B, it means you can say that ये corresponding angle है. These are also corresponding angle. So you can say that line L is parallel to line M. अब देखो L M के parallel है, M N के parallel है. इन दोनों से क्या प्रूव होता है कि line from first equation and second equation, from first and second, देखो ये इसके equal है, ये इसके equal है, तो L N के equal आ गया. L is parallel to N. यहां पे क्या प्रूफ क्या करना था, L इज पैरेलल टू
एन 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 एम नहीं है, ठीक है, तो ये यूज कर लो आप, हो गया, ओके।